दोस्तों आज काफ़ी ज़्यादा बाहर बारिश होने के कारण अपने प्रशांत भाई को अपने घर पे बुला के वीडियो का स्क्रिप्ट बनवा लेते हैं। तब तक मम्मी मुझे नीचे बुला लेती हैं और काम के लिए भेज देती हैं। मैं बाहर देखता हूँ पानी बंद हो चुका है। तब मैं अपनी लाल धन्नो को उठाता हूँ और प्रशांत भाई को बुलाने चला जाता हूँ और मैं प्रशांत भाई को गाड़ी पर बैठा के दुकान की ओर चला जाता हूँ। तो मम्मी ने जो भेजा था उसको दिखाता हूँ और बनवा के घूमने के लिए चला जाता हूँ। काफ़ी देर घूमने के बाद मैं अपने धन्नो को घर पर रख देता हूँ। घर पर रखने के बाद मैं चला तो गाइस हम दोनों जा रहे हैं मैच खेलने के लिए। और मैं जब अंदर आता हूं तो देखता हूं कि ग्राउंड में काफ़ी ज़्यादा पानी भरा हुआ है और उसी पानी में मेरे सारे दोस्त खेल रहे थे तो मैं भी उसी में खेलने लगता हूं। काफ़ी देर मजा करने के बाद हम सब बहुत देर तक मैच खेलते हैं और मैच खेलने के बाद हम सब दोस्त अपने अपने घर। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो एक लाइक एंड सब्सक्राइब करके